हाय फ्रेंड्स, गुड आफ्टरनून एवरीवन। मैं आज आपको दिखाना चाहता हूँ ये कि LPT 3118 TC का 33 नंबर प्रोडक्शन सीरियल नंबर कहाँ रहता है। ये देखिए, आजकल ये हमारा वैल्यूएशन में ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है। हम लोग को इसके लिए जानकारी बहुत ज़रूरत है। ये देखिए पीछे लेफ़्ट साइड का ये आगे का चक्का है, वो इसको नहीं खोल रहा है। थोड़ा मैं इसको भी विन प्लेट नंबर दिखा दूंगा आपको। यही देखिए, पीछे का चक्का अंदर घुसिए। घुसने के बाद सीधा इधर हाथ अंदर घुसाइए। घुसाने के बाद इधर देखिए एक स्प्रिंग रहता है। हाँ, ये देखिए एग्जैक्ट लोकेशन में देखिए वो स्प्रिंग का है। वो इंजन का ऊपर है एक स्प्रिंग, वो स्प्रिंग का नीचे ही वो रहता है वो इंजन नंबर प्लेट। हाँ, फिर पीछे का तरफ से आइए, वही लेफ़्ट साइड में आइए आते रहिए। फिर देखिए ये साइड में आपको 33 नंबर मिल जाएगा। पूरा ऐसे कवर करना है पूरा वीडियो में आपको। ये देखिए स्टेपिन टायर है, स्टेपिन टायर के बाजू में है वो 33 नंबर है। ओके, फिर आप पीछे आइए, फिर आते रहिए, फिर पीछे से घूमिए। घूमने के बाद फिर ड्राइवर साइड को जाइए। ड्राइवर साइड का पीछे का चक्का ये पूरा देखिए लास्ट चक्का है। हैं, ये देखो 1 2 3 4 नंबर का लास्ट का चक्का के नीचे एकदम पूरा देखिए प्रोडक्शन सीरियल नंबर यहीं पे आपको मिल जाएगा। इसमें कोई डाउट नहीं है। ये वीडियो में हम आपको दिखा रहे हैं, मगर कोई डाउट होगा हम कमेंट में बता सकते हैं। और कुछ अच्छा इससे अच्छा होगा कि आपका कोई ओपिनियन है हमको बोल सकते हैं। ये फिर ऊपर जाकर वीडियो में दिखाइए। हाँ, फिर आगे आइए। आगे आने के बाद आपको इधर आपको लेफ़्ट साइड डोर निकालने में आपको विन प्लेट नंबर यहीं पे दिखा देगा। ये देखिए लेफ़्ट साइड का डोर निकालिए। ये फुटवेयर है जहाँ ड्राइवर लोग पैर रख कर ऊपर उठते हैं। इधर ही होगा आपका विन प्लेट, लेकिन इसमें नहीं है, शायद निकल गया। तो ये आपको यहीं पे मिल जाएगा। शायद मेरे को ये आई होप यू आर अंडरस्टैंड ऑल दिस थिंग। बाय बाय, टेक केयर।